ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਓ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਸਾਨੂੰ ਬਾਣੀ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲਈ ਅਸੀਂ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ, ਮੈਂ ਵੀਰ ਸਰਬਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਵੇਖੋ ਇਹ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਨੌਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਭਾਰਤ ਭਰ ਦੇ ਹਰ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਬਿਹਾਰ ਤੋਂ ਨੌਜਵਾਨ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਚੱਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਹਾਰ ਤੋਂ। ਹੁਣ ਕਮਾਲ ਇਹ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਹੜੇ ਭਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਮਝਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ, ਜੇ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੁਭਦੀਪ ਵੀਰ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਭਾਰਤ ਵਾਸੀਆਂ ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਛੱਡੋ ਨਾ ਜੀ। ਉਹ ਵੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਕਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਲਗਭਗ 3 ਘੰਟੇ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕੀਰਤਨ ਚੱਲਦਿਆਂ ਨੂੰ, 3 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਭੀੜ, ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਖੜ੍ਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਰਬਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਬੰਦਾ 500-700 ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਜਾਏ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਭੀੜ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ। ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸੇ ਇਕੱਠ ਦਾ ਸਹਿਜ ਅਤੇ ਸੰਜਮ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਸੇ ਇਕੱਠ ਦੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅੱਖਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ, 3 ਘੰਟਿਆਂ ਤੋਂ ਚੌਂਕੜੇ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕਰਾਮਾਤ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਆ। ਗੁਰਮੁਖੋ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬੀਜੇ ਹੋਏ ਕਰਮ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕਮਾਏ ਹੋਏ ਕਰਮ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ 7 ਸੰਗੀ ਸਮਾਗਮ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰਮਤ ਦੀ ਰੰਗਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਗਮ ਪੰਥ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ ਕਿ ਸ਼ੁਭਦੀਪ ਵੀਰ ਕੇਵਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੇਵਲ ਮਾਤਾ ਚਰਨ ਕੌਰ ਅਤੇ ਪਿਤਾ ਬਲਕੌਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸ਼ੁਭਦੀਪ ਵੀਰ ਸਾਰੇ ਪੰਥ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੰਥਕ ਰੂਹਾਂ ਬੈਠੀਆਂ ਕਿ ਪੰਥ ਦਾ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪੰਥ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਿਓ, ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਜੋਸ਼ ਜਜ਼ਬੇ ਨੂੰ, ਇਸ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਜੇ ਸਹੀ ਦਿਸ਼ਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਸੁਜੱਗ ਸਿਆਣਪ ਦੇ ਨਾਲ, ਵਾਕਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਤੇ ਸੰਜੀਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਭਾਵਕ ਪਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਕੁਰਾਏ ਪੈਣੋਂ ਬਚ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਵੀਰੋ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਮੌਤ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਣੀ 'ਚ 3 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਮੂਲ ਜੇ ਰੂਪ 'ਚ। ਵੈਸੇ ਮੌਤ ਦੇ ਕਈ ਸਰੂਪ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆਰਥਿਕ ਮੌਤੇ ਮਰਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਮਾਜਿਕ ਮੌਤੇ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਮੌਤ ਵੀ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕਈ ਖੇਤਰ ਨੇ ਮੌਤ ਦੇ। ਪਰ ਗੁਰਮਤ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ 3 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੈ ਸਰੀਰ ਦਾ ਮਰਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹਰ ਜੀਵ ਨੇ ਮਰਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਾਣੀ 'ਚ ਕਿਹਾ ਸਭਨਾ ਮਰਨਾ ਆਇਆ ਵਿਛੋੜਾ ਸਭਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਬਾਣੀ 'ਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ੇਖ ਹਯਾਤੀ ਜੱਗ ਨਾ ਕੋਈ ਥਿਰ ਰਹਿਆ, ਜਿਤ ਆਸਣ ਹਮ ਬੈਠੇ ਕਿਤੇ ਬੈਸ ਗਿਆ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਆਏ ਅਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਚਲੇ ਗਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੇ ਬਿਨਸਣਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਗਰਭ ਨਾ ਕਰ ਬੰਦਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਅੱਜ ਤਾਕਤ ਹੈ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਕੋਈ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਅਤੇ ਕੋਈ ਮਿੱਟੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਗਰੂਰ 'ਚ ਲਲਕਾਰੇ ਮਾਰੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਗਰਭ ਨਾ ਕੀਜਈ, ਉੱਚਾ ਦੇਖ ਆਵਾਸ, ਆਜ ਕਾਲ ਭੋਏ ਲੇਟਣਾ ਉੱਪਰ ਜਾਮੈ ਘਾਸ। ਬੰਦਿਆ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਭਲਕੇ ਤੂੰ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਢੇਰੀ 'ਚ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਘਾਹ ਉੱਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੌਣ ਸੁੱਤਾ ਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਹੈ ਸਰੀਰ ਦਾ ਮਰਨਾ। ਹਰ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਮਰਨਾ, ਹਰ ਜੀਵ ਨੇ ਮਰਨਾ, ਜੋ ਆਇਆ ਸੋ ਚੱਲ ਸੀ, ਸਭ ਨੇ ਮਰਨਾ। ਇੱਕ ਹੈ ਜ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਰਨਾ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਰੀਰ ਮਰਦਾ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਨਬਜ਼ ਵੇਖਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ ਵੇਖਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਲੱਡ ਦਾ ਸਰਕਲ ਵੇਖਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਕਿਰਿਆ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਰਿਆ ਰੁਕ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਘੋਸ਼ਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਗੁਰਮਤ ਵਿੱਚੋਂ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਦੂਸਰਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਰੀਰ ਜਿਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਰੀਰ ਜਿਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਜ਼ਮੀਰ ਮਰ ਚੁੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ ਨਾ, ਬਾਣੀ ਜ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਕੌਮ ਦੇ ਮਰਦੇ ਮੁਜ਼ਾਹਦ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਸਰੀਰ ਦੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਗਿਣਦਾ, ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੌਤ ਗਿਣਦਾ।
ते दुनिया उत्ते लाशां दे ढेर लगे हुए है जिन्हां दीआं जमीरां मर चुकियां ने। वाकई गुरमुखो गैरत दे नाल पट ते थापी उही मार सकदा है जिहदी अणख जिंदी होवे, जिहदी जमीर जिंदी होवे। सो सिक्खी दे अंदर जे जूणा है सिक्खी दे अंदर जे जूणा है ते उह शरीर दा जूणा अर्थ नहीं रखदा, जमीर दा जूणा अर्थ रखदा। मैं कदी सुनिया नहीं सी वैसे मूसे वाले वाले वीर दे गीतां नूं, कदी समा ही नहीं सी लग्या, ते कुछ इदां दी फितरत नहीं सी। मैं उस दिन तो ना कुछ सुनना शुरू किया, ते राती भी मेरे बच्चियां ने गीत लाया पंजाब साढ़े संघर्ष दे नाल, किसानी संघर्ष दे नाल संबंधित। वीर उस गीत नूं सुन के हंजू नहीं सी रोक रहे, ओ वीरा मुरदियां च जान पा दित्ती तेरे गीतां ने, संघर्षां नूं जिंदा कर दित्ता तुहाडे गीतां ने। असीं क्यों नफरत कर रहे हैं अपने बच्चियां नूं? असीं धक्क के हाशिए तो पिछे सुट दित्ता, इन्हें दाढ़ी कट दित्ती है, इन्हें आ कर दित्ता है। ओ कौम दे वारसो प्यार गलवकड़ी वड्डी करो, ये बच्चे कौम की तकदीर बदल सकते। मैं महसूस कर रहा सी मेरे प्रचार नाल शायद उन्ना असर ना होया होवे। एक गल वीर ने दस्तार बारे कही ते अज लखां दा इकट्ठ सिरां ते दस्तारां सजा के आ गया। असीं उन्हां वीरां नूं गल नाल नहीं लाया, असीं दोषी हाँ गुरमुखो, असीं पहचानन दा यतन नहीं कीता। ते किते किते मैनूं निजी तौर पर लगता मेरी धार्मिक कट्टरता ने साडे वीरां नूं दूर करके रख दिता। बहुत जरूरी सी कि प्यार कड़ावे दे नाल उन्हां नूं गल ना लाउंदे। साडी कौम गुरमत ने सानू सिखाया जिहड़ी मैं चर्चा कर रहा सी, जमीर दा मरना उहनूं शरीर दे मरन नूं डॉक्टर चैक करदा, जमीर दे मरन नूं गुरु चैक करदा। जिथे जा के सतगुरु कहिंदे ने शरीर सोहणा हो सकदा, शरीर बोलदा हो सकदा, शरीर कमाउंदा हो सकदा, शरीर अकल वाला चतुर हो सकदा, पर जिद्दन गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह जी का थर्मामीटर ला के वेख्या कहिंदे जमीर मर चुकी हुंदी है। कई बारी बाबा जी ने कहा अत सुंदर कुलीन चतुर मुख ज्ञानी धनवंत, मृतक कही है नानका जे प्रीत नहीं भगवंत। जिस बंदे दे अंदर करुणा ना होवे, जिस बंदे दे अंदरों इंसानियत मुक जे, जड़ा इंसानां नूं नफरत करके पिछे तकन लग पे, जड़ा गरीबां दे नाल अपने आप नूं विथ ते बिठाउण लग पे, वह बंदा जिंदा नहीं हुंदा, वह समाज वल्लों मर जांदा। ते मैं उस वीर नूं शिखरां छू के गरीबां नूं गल ना लाउंदिआं वेख्या। गुरमुखो ये जिंदगी है असल विच, जिंदा बंदा ही महसूस करदा, जिंदा ही बंदा करुणा दा मालक बनदा, जिंदे बंदे दे अंदर हिरदा द्रवदा, अखां रोंदियां ने, मुरदे लाशां कदी नहीं रोंदियां हुंदियां, वो समाज की पीड़ा नूं कदी महसूस नहीं कर सकदी। एक है शरीर का मरना जिहड़ा सारिआं ने मरना है, एक है जमीर का मरना जिहड़े बहुते मर जांदे आ वक्त की हवा के अनुसार चलना। जदों जमीरां मरदियां ने ना, वह लोग वक्त की हवा के अनुसार चलते हैं, जिद्दां दी हवा वगी उदां दी बोली बोलन लग पे। ते एक तीजा है जिहड़ा किसे किसे नूं मरना नसीब हुंदा, तवज्जो दिओ गुरमुखो, शरीर करके सारिआं ने मरना, जमीर करके बहुते मर जांदे ने, ते एक तीजा मरना जिहड़ा किसे किसे नूं मरना नसीब हुंदा, उह है शब्द दा मरना, जिहनूं बाणी च कहा शब्द मरो फिर जीवो सद ही तां फिर मरन ना होई। वाकई जिहड़ा सच दे रंग विच मरदा ना उन्हों फिर कभी मरना नहीं पैंदा जी। साहबजादियां ने एक बचन कहा सी जदों उन्हां दे सामने जिंदगी परोसन का यतन किया ना, साढ़े तो प्रेरणा स्रोत ही है, साड़ी खुशी होवे, साड़ी गमी होवे, साड़े हासे होवन, साड़ा रोना होवे, धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज तेरी याद तो बिना तो असीं अधूरे ही अधूरे हाँ ना, तेरे जिगर के टुकड़िया की याद तो बिना असीं अधूरे हाँ। तो उन्होंने हाकम कहिंदा कि जिंदगी परोस के दिंदे आ, तुसीं प्राप्त कर लो। मेरे सतगुर दे लाला ने एक बचन कहा सी, बाबा फतेह सिंह ने गज के कहा सी, कहिंदे हाकमा सुन, मैं फिर अर्ज करदा जदों अंदर सच की शक्ति होवे, जदों जमीर लट लट मशाल वांगू बलदी होवे, सिर उच्चा करके ते अखां च अखां पा के गल फेर कीती जांदी है, सिर झुका के अखां नीवियां करके ते बड़े मुरदे लोग गल्लां करदे। सच को मिटाओगे तो मिटोगे जहान से, डरता नहीं सच शहनशाह की शान से, बात अपनी सुन लो दिल के कान से,
कह रहे हैं हम तुम्हें खुदा की जुबान से, सच की जुबान खुदा की जुबान होंदी है, तो खुदा की जुबान नू कोई दुनिया की ताकत बंद नहीं करवा सकती। गुरमुखो दुनिया की कोई ताकत रब की जुबान नू बंद नहीं करवा सकती। साहबजादियां ने कहा सी कि जिहड़ी जिंदगी तुसी सानू परोस के दोगे कि उस जिंदगी च कदी मौत नहीं आनी। जे असी 100 वरा भी जी लिए आखिर तो मरना ही है ना। कमाल होगी गुरमुखो। मैं सरदार बलकौर सिंह जी होरां नू कहांगा कि तुसी कल्ले कल्ले विचों अपने पुत नू वेखण दा यतन करो, तुहाडा दुख जिहड़ा ना ओह मुक जाएगा। वेखो दुख तो सारी जिंदगी फील होना है, आखिरी साह तक महसूस होना है, पर जो तुसी लोकां दे दिलां दे अंदर दे जज्बे वेखोगे ना, आखिर की जादू सी उस नौजवान का जी। असी किसी कदी भी किसी कदी इस खेत्र बारे सोचा नहीं, पर जो उस वीर दियां गल्लां नूं सुनिया, यकीन करो मैं गुरु की हजूरी च बह के कह रहा निजी तौर पर, हिरदा मोम बन के पिघलना शुरू हो गया तो मजबूर हो गया उधर। चलो हुक्म लग गया संस्था वालों, साढ़े सत्कारयोग प्रधान जी होरां वालों, पर मैं हिरदा मजबूर कर लग पिया भी नहीं, उस धरती पर जाके जरूर हाजिरी लवानी है जिथे वाकई कोई गैरत नाल जीवन वाला संसार तो गया। साहबजादियां ने कहा सी कहिंदे हाकम जिहड़ी जिंदगी तू सानू परोस के देवेंगा कि उस जिंदगी च कदी मौत नहीं आएगी। कोई दुनिया का बंदा कह सकता मैं सदा जीना? अज नहीं तो भलके इस बंदे का कोई भरोसा नहीं है। गुरमुखो इस बंदे की कोई गरंटी नहीं है। बाणी च बचन कहा 2 टके की चीज़ बाजार चो खरीदो उहदी भी कोई गरंटी मिल सकती है, साडी कादी गरंटी है? हम आदमी हाँ एकदमी मोहलत मोहत ना जाना, साडी कादी गरंटी है भाई। तो साहबजादियां ने कहा सी हाकमा एक गल की गरंटी दे, जिहड़ी तू मौत जिंदगी देवेगा कि उहदे च कदी मौत नहीं आएगी। आखिर तो मौत आनी है, तो जे मौत आनी है तो फिर बेगैरत होके क्यों मरीए असी? 7 साल जीकर भी मरना जरूर है, सर कौम से बचाकर जीना ये गैरत से दूर है। असी वेखो अपनी कौम की गल की, स्वैमान की गल की, सिखी की गल की, दस्तार की गल की। तो मैं नौजवान वीरों तुहानू बेनती करदा, जिहड़ी गल वीर टोटियां कह रहा सी कि दस्तारा सजा के आयो मुबारक, बड़ा चंगा सुनेहा दिता वीर बलकौर सिंह होरां ने कि सा ये मनसा सी मूसे वाले वीर दी, सिद्धू मूसे वाले दी, कि तुहाडे सिरां ते दस्तारा होण। ते उहने वीर ने एक गल होर कही सी, कल्लियां सिरां ते नहीं, उहने कहा सी तुहाडे दिल विच वी दस्तार होवे, क्योंकि ये दस्तार गुरु गोबिंद सिंह जी का ताज है, ये दस्तार साडे स्वैमान नूं उच्चा करदी है। बाबा फतेह सिंह जी कलगियां वाले साहब दे सब तो छोटे लाल, उन्होंने एक दिन एक गल कही सी, मैं बेनती करदा नौजवानों तुहानूं, श्री आनंदपुर साहब की धरती ते जिदन कलगीधर पातशाह जी के जिगर के टुकड़े शस्त्रां की विद्या सिख रहे सी, कहिंदे जी सिद्धू मूसे वाला शस्त्रां की गल करदा सी, हथियारां की गल करदा सी, ओ भागां वाले ओ सिद्धू मूसे वाला हथियारां की गल नहीं करदा, मेरा सतगुरु गुरु हरगोबिंद साहब हथियारां की गल करदा। ये विचारधारा सिद्धू मूसे वाली दे नहीं है, ये विचारधारा गुरु गोबिंद सिंह जी की है। तुसी क्यों उस वीर नूं कहिंदे ओ हथियारां की गल करदा सी? ये हथियारां की गल गुरु गोबिंद सिंह करदे है जदों कहिंदे आ चुंकार अज हमां हील ते दरगुजश्त हलाल अस्त बुरदन बा शमशीर दस्त। जदों जुल्म हो रहा होवे, अबला ते अत्याचार हो रहा होवे, मजलूमां ते कहर हो रहा होवे, भारत दियां बेटियां नूं बन के लिजाया जा रहा है, ते की माला फड़ के मंत्र पढ़ने सी उत्थे तेगां सूतियां, ते भारत दी पत्त नूं वापस लियांदा। दरा खैबर सदा लई बंद कीता, सदा लई दरा खैबर बंद होया, ते जे तेग हरी सिंह नलुए दी ना चली हुंदी ते सदा वास्ते दरा खैबर बंद नहीं सी होना, गजनी दे बाजार विच साडी पत्त रुल रही होनी सी। ये जिहड़ी शांति है ना भारत में अज नज़र आ रही, ये गुरु गोबिंद सिंह जी की तेग विचों निकली हुई शांति है। गुरु गोबिंद सिंह जी के लाल शस्त्रां की विद्या लै रहे सी, शस्त्रां ना मेरे सतगुरु जी ने उन्होंने संसारी विद्या च निपुण किया। बड़ी वड्डी लोड़ है, साडे बच्चे डॉक्टर बन, साडे बच्चे फिलासफर बन, साडे बच्चे PCS बन। महाराज ने अपने बच्चों वास्ते भाई चौपा सिंह वर्गे विद्वान जड़े कई कई किताबां दे लिखारी सी, वो खिडावे रखे हुए सी कि विद्वानां दी संगत विच पढ़नगे
ते विचारधारक तौर दे उत्ते जुल्म नूं जवाब देण जोगे होणगे। जिदन वजीदे की सभा विच खड़ के जवाब दिते उदन सिक्खी की विचार बोलती सी, ते जिदन चमकौर की गढ़ी विच जवाब दिते उदन सिक्खी के शस्त्र बोलते सी। इत्थे शास्त्र भी बोलता, इत्थे शस्त्र भी बोलते हैं। गुरु के लाल शस्त्र विद्या सिख रहे हैं। तो बाबा फतेह सिंह जी उस वेले साढ़े कु तीन वरिया के सन, बहुत छोटी जी उम्र। वो भज के आए तो कहन लगे, वीरो मैनू भी नेजा फड़ाओ। उस वक्त के जोड़े ट्रडिशनल शस्त्र से, मैनू भी कृपान फड़ाओ। हूँ साढ़े तीन वरिया का बालक है, संसारी तौर पर वेखीए। तो वीर ने कहा, नेजा बहुत व्डा है फतेह सिंह, तेरा कद काठ छोटा है, कृपान बहुत वड्डी है। कहिंदा नहीं, मैं भी जुल्म विरुद्ध जूझना, मैं भी पाप दीआं जड़ां नूं पुटना, मैं भी जालम हकूमत नूं वंगारना। फिर भज के मां गुजरी जी दे कोल गए, कहिंदे मां जी मैनू भी आग्या दिओ, मैं नहीं जुल्म दे विरुद्ध जूझना, मैं नहीं मजलूमां वास्ते कुरबान होना। मां ने भी कहा, नहीं लाल जी तुसीं छोटे हो। जदों सारियां कोल गए ना, ते बाबा फतेह सिंह जी फिर ओड़क जवाब मिलिया सब पास्यों। फिर नौजवानों, मैं तुहानू खास करके बेनती कर रहा, सुनियो। फिर बाबा फतेह सिंह जी दौड़ के केसगढ़ साहब, एक स्थान है दुमालगढ़ साहब, उत्थे गए। तो बाबा जी अंदर गए, वीरां दियां दस्तारां सन उत्थे, बाबा अजीत सिंह, बाबा जुझार सिंह, बाबा जोरावर सिंह जी दियां वो दस्तारां रखियां होईयां सी। ते बाबा फतेह सिंह जी दे नन्ने जे हाथ जिथों तक पहुँचते सी ना जी, उन्हां हत्थां नाल दस्तार ते दस्तार, दस्तार ते दस्तार, निहंग सिंह साहिबान बैठे है इदा सजा के ना, दस्तारा दो तीन चार जितों तक नन्ने जे हाथ पहुँचते सी। ते भज के बाहर आके कहन लगे, पिता जी की गोद विच बैठ के कलगिया वाले साहब के चरणा च, कहिंदे वेखो पिता जी, वेखो मैं हुण किन्ना वड्डा हो गया, मेरिया दस्तारा ने मैनू वड्डिया कर दिता। तो महाराज गुरु गोबिंद सिंह जी ने गल ना ला के कहा, हाँ फतेह सिंह, जिन्हां दे सिर दे उत्ते दस्तारा आ जाण वो छोटे नहीं रहिंदे, वो वड्डे हो जाते हैं। इस वास्ते लोग तैनू बाबा फतेह सिंह कह के बुलाया करनगे। ओ वारसो, तुसी बड़े प्रेम नाल उस वीर दे वारस बन के आए हो। तो साडे गुरु ने कहा, दस्तारा साडे किरदार नाल, साडे इखलाक नाल, साडे सदाचार नाल, साडे उच्चे सुच्चे जीवन नाल, साडी रहनी बहनी नाल, साडी शान नूं बुलंद करदियां ने। साडा करैक्टर, साडे आदर्श इस दस्तार दे नाल जदों दुनिया उत्ते उजागर होणगे, ते लोकी कहणगे कि दस्तार जिहड़ी है गुरु गोबिंद सिंह जी दा ताज है। वीर शुभदीप सिंह कहिंदा सी कि जदों मैं गोरियां च जांदा, कालियां च जांदा, तो मैं सैकड़ियां दी भीड़ दे विच कल्ला 6 फुट तो उच्चा गुरु गोबिंद सिंह दी दस्तार सिर ते लभदी है, ते कहिंदे मेरा सिर दूणा माण नाल उच्चा हो जांदा। सो ये गल्लां साडे वास्ते प्रतिज्ञा ने। अज चेतन होवो, मैं दो तीन बेनतियां करनियां चाहुंदा। तुहाडा जकारियां दा जोश दस रहा कि तुसीं बड़ी चेतना दे नाल आए हो, कल्ला जोश नहीं बड़ी चेतना नाल आए हो। एक तो वीर कोलो अज ये पहली सिक्ख्या जिहड़ी मैं पहला भी कही, सारे नौजवान पंजाब दे जे मापे घर रोंदे रह गए। हुण मैं वेख रहा सी कि जिहड़े नौजवानां नूं शक्की हालत च फड़िया है, तो वह भी पंजाब दे जाई ने ना, तो उन्हां दे मापे कह रहे सी असीं बड़े दुखी हाँ, जे उन्हां ने गुनाह किया उन्हां नूं गोली मार दिओ। हुण रो कौन रहा है? मापे। दुखी कौन ने? मापे। तो मेरे वीरो, जे वाकई तुसीं एक सिक्ख्या लैके जानी अज शुभदीप वीर कोलों, मैं समझदा कि मापियां दे दिलां नूं ठंड पै जाएगी। माता चरण कौर ते वीर बलकौर सिंह दे दिल नूं ठंड पै जाएगी जे तुसीं अज प्रण करके जाओ कि असीं अपने मापियां दा कदी दिल नहीं दुखावांगे। साडे गुरु ने भी यही सिक्ख्या दित्ती, कहिंदे ओ नौजवानों, ओ बच्चिओ, जिन्हां दी कुखों जन्म लिया, जदों तुसीं उन्हां नूं रवांदे हो ना, इहदे तों वड्डा पाप दुनिया उत्ते कोई नहीं। काहे पूत झगड़त हो संग बाप, जिनके जने बडीरे तुम हो, तिन स्यों झगड़त पाप। जिन्हां ने तुहानूं जणिया, जिन्हां ने तुहानूं पालिया, उन्हां नाल झगड़ा पाउणा महापाप है। हुण किन्नी निर्मल भावना होएगी, किन्ने सुच्चे जज्बात होणगे कि जिहड़ा कोई अपने माँ प्यो नूं रब वर्गा मंदा है। अज एक ये प्रण करियो कि असीं अपने माँ प्यो नूं रब दे तुल जानना। दूजा प्रण ये करियो कि पंजाब दी धरती नूं नशे तो मुक्त करना। वेखो दुश्मन कल्ले शुभदीप वीर दे नहीं, याद रखियो, दुश्मन पंजाब दे ने, जिहड़े पंजाब दी धरती ते नशे दा हड़ लिया रहे ने।
दुश्मन पंजाब दे ने जिहड़े पंजाब दी धरती नूं गुरुआं दी धरती तों गैंगस्टरां दी धरती बनाउणा चाहुंदे ने, दुश्मन पंजाब दे ने जिहड़े श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं गलियां च रोलना चाहुंदे ने, दुश्मन पंजाब दे ने जिहड़े पंजाब दी नौजवानी नूं कराहे पाउणा चाहुंदे हो। ते साडे कोल साधन सब तों पहलां की आ, असीं अपने आप तों शुरू करिए। नौजवानों अपने आप तों शुरू करो। मैं चाहुंदा भी अज तुसीं जकारा छड के एक प्रण करो कि असीं जिंदगी च नशे नूं हाथ नहीं लावांगे। नौजवान वीरो तुहानूं बेनती करदा, मैं समाप्ति करदा दो बेनतियां करके, तुसीं जकारा छड के बुलंद आवाज़ विच प्रतिज्ञा करो, जिन्ने आए हो तुहाडे सिरां ते दस्तारां सोभणगियां ते तुसीं कदी नशे नूं हाथ नहीं लाओगे। एक होर जकारा, एक होर, वीर शुभ दीप तेरा डुल्या खून व्यर्थ नहीं जाएगा। ये नौजवानी का जज्बा, ये नौजवानी का जोश जे सीधे पासे तुर पिया तो मैं समझांगा माँ की कुख सफली हो जाएगी, जिदा पुत का आना भी सफला हो जाएगा तो चलाना भी सफला हो जाएगा। जे एक नौजवान ने भी अज प्रण कर लिया, वैसे मैं तुहानूं सारियां तो आस है कि तुहाडी जिंदगी का राह बदल जाएगा, पर मैं समझदा जे एक ने भी प्रण लै लिया तो वीर का चलाना भी सफल हो जाएगा। ये प्रतिज्ञावां तुहानूं करनियां पैणियां, तुहानूं चेतन होना पैणा है। विद्या पढ़ो रज के, दुनिया भर के साहित नूं पढ़ो, अपनी सोच नूं तिखियां करो ते समझण दा यतन करो। कल्ला जोश नहीं, तुहाडे हत्थां विच किताबां होण, तुहानूं विद्या नाल एजुकेशन नाल प्यार होवे, दुनिया दीआं उच्च पदवियां ते तुसीं पहुंचो ते तुसीं अपने भविख नूं सवार सको। वेखो कमाल की गल कहिंदा सी साडा वीर कि मैनू बंबे वल झाकण की लोड़ नहीं, मैं बंबे वालियां नूं मूसे पिंड आउण ला देंगा। कौन कॉन्फिडेंस सी ना जी, यही तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए तुहाडे अंदर। बस मैं ये चाहुंदा कि अज लैके जावो तो कौन आत्मविश्वास लैके जाओ, जिहड़ा आत्मविश्वास गुरु गोबिंद सिंह जी ने दे के कहा सी, सवा लाख से एक लड़ाऊं, सारे कहो सवा लाख से, गज के कहो सवा लाख से, तबे गोबिंद सिंह नाम कहाऊं। जिद्दन ये आत्मविश्वास तुहाडे च जाग पिया, सानू कोई खतरा डरा नहीं सकेगा। अज पंजाब दी धरती नूं बदनाम करन दा यतन कीता जा रहा है, असीं सहमे हुए महसूस करिए, असीं भै भीत हो जाइए, साडियां अखां च मौत दा खौफ नज़र आए, ये चाहुंदी है वक्त दी ताकत। पर जे तुसीं आत्मविश्वास चो ते यकीन करियो, वाकई जिहड़ी गल गुरु के रागी कह रहे सी, फिर हर नौजवान विच्चों मूसेवाल वाली गैरत दिसेगी। सिर उच्चा करके दस्तारां दे स्वै मन नाल जियो। तुहाडा सारिआं दा बहुत धन्नवाद। वाकई जे नां लैण लग पए ते फिर भावें दो तीन दिन नां लैंदिआं ही गुजर जाण, इस लई खिमा मंगदे आं। पर जिस तरीके नाल कौम दी संस्था ने सारे प्रोग्राम नूं संभालिआ, श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी ने, चंगी गल है, फर्ज भी बणदा है, ये फर्ज बणदा साडा, असीं दुख सुख विच शामिल होईए, बहुत चंगी गल अपने फर्ज नूं पहचाणिआ। तो सारे एका करके एकजुट हो के जिथे असीं इस परिवार के दुख में शामिल होना, उत्थे ये भी प्रण करना है कि पंजाब के पुत मरवाउण जोगी साडे कोल हिम्मत नहीं है। उहदे लई इक्को ही एक राह है कि चेतन होवो, एकता तुहाडे च आए, तुहानूं ताकतां पाड़न का यतन करनगियां, भावें उह धर्मां दे नां ते पाड़े पाउणे आ, भावें राजनीति दे नां ते पाड़े पाउणे आ, जवाब तुसीं देणा। कमाल करती शुभदीप वीर ने जी, भारत की गल छड्डो, पाकिस्तान के लोग रो रहे, जिन्हों सानूं यही सिखाया गया सी, उह साडे दुश्मन ने, तो वह रो रहे ने भुब्बा मार मार के भी असी एक वीर हीरा गवा लिया हाथों, तो वह वीर सानू एक कर जाए, समझ लो उहदा चलाना सफल हो गया। तुहाडा सब का बहुत धन्नवाद। अरदास करनी आपां सारिआं ने रल के, वाहिगुरु जी इस परिवार को हिम्मत दिओ, ये भाणे च जूझ सकन, वीर नू अपने चरणा च वास देना, भुल्लां बख्श दे सब प्यार विच आखो, वाहिगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सारे रल के आनंद साहब करिए, फिर अरदास करांगे। राम कली महला तीजा, आनंद एक ओंकार सतगुर प्रसाद, आनंद भया मेरी माए, सतगुर ता पाया सहज सेती, राग रतन परवार परियां, शब्दो ता गावो हरी केरा, कह नानक आनंद होआ, ए मन मेरिया हर नाल रहो तू मन मेरे,
अंगीकार ओह करे तेरा सबना गल्ला समर्थ स्वामी कह नानक मन मेरे साचे साहेबा घर तां तेरा सब किश है सदा सिफत सलाह तेरी नाम जिनकै मन वसिया कह नानक सच्चे साहेब साच नाम आधार मेरा जिन कर शांत सुख मन आए वसिया जिन सदा कुर्बान कीता गुरु विटों जिस दिया कह नानक सुनो संतो वाजे पंच शब्द तित घर सुभागै पंच दूत तुद वस कीते धुर कर्म पाया तुद जिन कौ कह नानक तै सुख होआ आनंद सुनो वड भागी हो पार ब्रह्म प्रभ पाया दुख रोग संताप उतरे संत साजन भए सरसे सुनते पुनीत कहते पवित्र बिनवंत नानक गुर चरण लागे सुनते पुनीत कहते पवित्र बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।